Okay, good morning class. We have completed lesson number 1. Now we are going to start lesson number 2, environmental pollution. How the additional factors when added into the natural environment and it pollutes the entire environment. Like it can be water pollution, it can be air pollution, noise pollution. मतलब जो जरूरत का नहीं होता उसे हम जब natural resources में natural भी available चीजों में mix कर रहे हैं pollute कर देते हैं, गंदा कर देते हैं, that is environmental pollution. So in this lesson we are going to see about different kinds of pollution and how it affects the human life or the organism living on planet Earth. So we development जो है, जो मतलब हमारा खुद का personal development हो या industry कोई चीज नई introduce करनी, discovery करनी हो, तो है all is part of human life and human rights का एक part है development. So it means कि हम कोई भी field में हो उसमें development और better होते जाना is a human right. So opportunity of development, human has a right to progress. मतलब और ज़्यादा progress मतलब better होते जाना is one of the human rights. So जैसे industrial revolution हुआ, नई नई industries बनने लगी, market में factories आने लगी, scientific discoveries बनने लगी, हमारे पास opportunities जो technology basis पे हो या development की basis में जो opportunities है वो बनने लगी. जो जो development है उस development उस opportunity की वजह से human life में differences मतलब changes आने लगे. Electricity हो, railways, telephone, vehicles, industries, electrical medias, ये सब क्या है important changes हैं जो human life में आए जिसकी वजह से human life totally मतलब different होने लगा. So जो हम unlimited use of natural resources, जो natural resources हैं like water, air, natural vegetation, इन सब का एक limited use होना चाहिए जो नहीं है. We are using it unlimited, मतलब जितना जरूरत है उससे ज़्यादा when we consume it because of it we are imbalancing the environment. हम जो balance है environment का उसे खुद ही बिगाड़ रहे हैं. So there is a chance that we are polluting these natural resources. So हमें क्या effects करने चाहिए कि मतलब pollution को भी consider करते हुए we have to make development. यानी development is our right, but at the same time we have to make sure कि हम कोई और चीज को pollute नहीं कर रहे हैं. So in the present time we have land, water, air, noise, space. ऐसे different kind of pollution we have all we personally as a human have created. हम इंसानों ने ऐसे pollution create किए हैं जिसकी वजह से हमारी human life भी affect हो रही है और at the same time we are also affecting the environment. जिस environment में हम रह रहे हैं उसे भी pollute कर रहे हैं. So we have industries coming up, we have the factors like waste are dumped into rivers, the bad water from the factories are dumped on the land. These all are the causes that cause what land pollution, water pollution, air pollution, etc. So the important factor elements for the sustainability of a life on the earth means jo water hai, jo air hai, jo land. ये three elements क्या हैं important factors हैं जिसकी वजह से we human beings or any living organism can survive on this planet Earth. So first we will see water pollution. So जो industries हैं, जो factories हैं, उनमें से जो water है, उनको obviously water एक requirement है to produce something. So in this process of manufacturing का जो process है, उस process के time में जो water use हुआ, वो water impure हो गया, pollute हो गया. और जब ऐसे water को हम dump करते हैं किसी river में, तो indirectly we are polluting that river water. जिस river water को कोई और consume करेगा as a drinking water, so they will have some effects because of this polluted water. So chemical infected water pollutes the pure water of the river. मतलब हमने river के pure water को pollute कर दिया from the bad water that is coming from
the industry. और दूसरी तरफ हम जैसे वाटर जो फैक्ट्री से या किसी इंडस्ट्री से डंप हो रहे हैं उन्हें जब लैंड में छोड़ देते ओपन ग्राउंड पे जो ऑब्जर्व होगा और से लैंड के थ्रू ऑब्जर्व होकर वो अंडरग्राउंड वाटर को भी पॉल्यूट करेगा। और ऐसे एरिया पे जब कोई प्लांट ग्रो होगा और उसमें से जो प्लांट जो वेजिटेबल्स या ग्रेन्स हमें मिलेगी और उसे जब हम कंज्यूम करेंगे इट विल पॉल्यूट आवर बॉडी ऑल्सो। सो टुडे इवन द रेन वाटर है उसे भी हम पॉल्यूट करते हैं जब जो स्मोक है इंडस्ट्री से या फैक्ट्री से जो रिलीज हो रहा है वो हमारे रेन वाटर को भी पॉल्यूट कर कर वो क्या कर देगा रेन वाटर को पॉल्यूटेड रेन वाटर। सो यानी डर्टी वाटर व्हेन इट इज रिलीज्ड थ्रू इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज इट आल्सो मेक्स द एक्वाटिक लाइफ डेंजरस। मतलब जो पानी में रहने वाले एयरफिशेस हैं एनिमल्स हैं उनकी लाइफ को भी हम डेंजर में डाल रहे हैं। Means because of which there will be mass death of fishes. मतलब बहुत सारे fish death की death हो जाएगी because there is excessive pollution in the river water. Okay. और जब इस polluted water को when a human consumes, we have diseases like cholera, jaundice, vomiting, loose motion. मतलब जो गंदा पानी consume होता है उसकी वजह से human body में भी बहुत सारे diseases हो जाती है। एंड वी बिकॉज ऑफ विच अब जब हम कभी भी ट्रैवल करते हैं वी हैव कैरी आवर ओन वाटर बॉटल्स विद फ्रेश वाटर राइट। क्यों? क्योंकि हर जगह जो भी हर पानी अवेलेबल है वो पॉल्यूटेड है। सो जो रिवर्स हैं वो एक तरह से गटर्स में कन्वर्ट हो गई हैं। तो जो पॉल्यूटेड रिवर वाटर का यूज करके जो एग्रीकल्चर हम ग्रो भी करें तो वो भी क्या है वो जो ग्रेन्स एंड वेजिटेबल्स जो ग्रो हो रहे हैं दैट विल आल्सो बी पॉल्यूटेड वंस ओनली। सो यानी कि जो भी क्लास के लोग हैं यानी कोई पॉलिटिशियन हो फार्मर हो कोई इंडस्ट्रियलिस्ट हो एजुकेटेड हर एक एजुकेटेड इंडिविजुअल हो आर्टिस्ट हो कोई भी बैकग्राउंड से वो आता हो पर सब लोग जो एनवायरमेंट का जो प्रोटेक्शन है पॉल्यूशन है इस फैक्टर को लाइटली लेते हैं ज़्यादा इम्पॉर्टेंस नहीं देता। सो क्या होना चाहिए जो इंडस्ट्री से वेस्ट रिलीज हो रहा है उसे पहले उसे प्योरीफाई करना होगा उसके बाद ही उसे कोई और नेचुरल रिसोर्सेज में डंप करना होगा। और इसके लिए जो पॉल्यूशन कंट्रोल्स मेजरमेंट्स हैं जो स्टेप्स है वो गवर्नमेंट हैज़ टू टेक इट और जो भी उस लॉ को नहीं फॉलो करे दे हैव टू टेक स्ट्रिक्ट एक्शन अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर इंडस्ट्री और फैक्ट्री। सो नेक्स्ट इज एयर पॉल्यूशन। जैसे वाटर की बात हुई वैसे ही एयर पॉल्यूशन भी एक वर्ल्ड का मेजर कंसर्न है। जो भी सिटीज हैं विलेजेस हैं इन सब में इंडस्ट्रीज तो डेवलप हो रही है और इंडस्ट्रीज में स्मोक गैसेस जो इंडस्ट्री में से पॉल्यूट होकर बाहर रिलीज हो रही है वो हमारे बाहर के एटमोसफेयर को पॉल्यूट करेगी। व्हीकल्स जो रन कर रहे हैं पेट्रोल पे डीजल पे दैट विल आल्सो रिलीज स्मोक व्हिच विल आल्सो प्रोड्यूस हार्मफुल गैसेस। फिर हाइड्रोकार्बन्स हैं नाइट्रोजन ऑक्साइड है कार्बन मोनोऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड ये जब एयर के साथ मिक्स होते हैं उस टाइम भी ये अपने एयर के प्रपोर्शन को इंक्रीज कर देते हैं। CO2 का जो प्रपोर्शन इंक्रीज होता है कब? जब हम ट्रीज को कट करते हैं। ट्रीज को जब हम कट करते हैं तब हम CO2 के लेवल को इंक्रीज करते हैं क्योंकि जो जब ट्रीज ग्रो होंगी तो ऑक्सीजन लेवल इंक्रीज होगा और जब ट्रीज को हम कट करेंगे तो CO2 के लेवल को हम इंक्रीज कर रहे हैं और इसमें ग्लोबल वार्मिंग भी की प्रॉब्लम भी बढ़ती जाएगी। सो डिफॉरेस्टेशन एक रीज़न है जो हमारे एयर पॉल्यूशन को इंक्रीज करता है क्योंकि अगर फॉरेस्ट होंगे तो एयर पॉल्यूशन अपने आप डिक्रीज होगा। जो डस्ट पार्टिकल्स है वो एयर में फ्लोट होकर वही फॉरेस्ट एरिया में कवर रह जाएंगे। सो एयर पॉल्यूशन की वजह से डिजीजेस होती हैं अस्थमा ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स हो सकती है लंग्स में इन्फेक्शन हो सकते हैं ऐसे रेस्पिरेटरी सिस्टम्स में रिलेटेड जो डिजीजेस हैं वो कॉज करता है ड्यू टू एयर पॉल्यूशन। कोल्ड कफ एलर्जीज फिर एनिमल्स डेथ होती है सफोकेशन से जब ब्रीथ करने के लिए प्रॉब्लम
कंडीशन से डेथ भी कॉज होता है. टेम्परेचर ऑफ एटमोसफियर हैज इंक्रीज ड्यू टू पॉल्यूशन. पॉल्यूशन के इंक्रीज की वजह से वी हैव इंक्रीज इन द टेम्परेचर. एंड ये जो गैसेस है पॉइजनस गैसेस है जो रेन ड्रॉप्स के साथ मिक्स होकर एसिड रेन भी कॉज करते हैं जिसकी वजह से एनिमल्स और वेजिटेशन डिस्ट्रॉय हो जाते हैं. सो एयर पॉल्यूशन को प्रिवेंट करने के लिए हमें स्ट्रिक्ट रूल्स बनाने होंगे इंडस्ट्री से और जो फैक्ट्री से जो भी गैस बाहर जा रही है उसमें फिल्टर्स लगाने के लिए. यानी वी हैव टू मेक स्टेप्स और स्ट्रिक्ट रूल्स दैट दिस पर्टिकुलर इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज हैज टू फॉलो. और अगर वो उस नॉर्म्स उस कंडीशन को फॉलो नहीं करें तो वी शुड मेक श्योर दैट वो इंडस्ट्री या फैक्ट्री शट डाउन हो जाए तो बंद हो जाए. अवेयरनेस एनवायरमेंटल अवेयरनेस प्रोग्राम्स कंडक्ट करने चाहिए ताकि एवरीवन इज अवेयर अबाउट व्हाट इज हैपनिंग अराउंड अस. सीएनजी एलपीजी जो पॉल्यूशन फ्री फ्यूल्स हैं उनका ज़्यादा से ज़्यादा यूज हमें करना चाहिए और स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए पीयूसी जो व्हीकल्स में इम्प्लीमेंट करने के लिए. नाउ थर्ड वन इज लैंड पॉल्यूशन. ओके नाउ नेक्स्ट इज लैंड पॉल्यूशन. तो जो लैंड पॉल्यूशन है वो ज़्यादा इजीली हमें विजिबल नहीं होता है. डेवलपिंग वर्ल्ड में जब ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्रीज और इंडस्ट्रीज बिल्ड होती है तब उस टाइम पे वी मेक अ लैंड पॉल्यूटेड. सो ग्रोइंग इंडस्ट्री है पॉल्यूटेड वाटर है जो ग्राउंड्स पे होता है जो लैंड को धीरे धीरे पॉल्यूट करेगा. जो इंडस्ट्रीज रन हो रही हैं फैक्ट्रीज रन हो रही हैं उनके जो ऑनर्स होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लैंड इंडस्ट्री के काम के लिए यूज़ करना चाहेंगे. क्यों? क्योंकि वो बोलेंगे फ्यूचर के डेवलपमेंट के लिए ये नेसेसिटी है बोलकर वो ज़्यादा से ज़्यादा प्लेस क्या करेंगे इंडस्ट्रियल यूज़ में एक्वायर करेंगे. बट दिस इज़ नॉट गुड क्योंकि जो एग्रीकल्चरल लैंड होता है उसे हम इंडस्ट्रियल लैंड के लिए जब यूज़ करते हैं तो हम पॉल्यूट कर रहे हैं. इंडस्ट्री के जो वेस्ट डंप होते हैं उन सब को लैंड पे डंप करके उस लैंड को पॉल्यूट कर रहे हैं. और अब सबसे ज़्यादा यूज़ हम पॉलीथीन का करते हैं विच इज़ ऑल्सो नॉन डिग्रेडेबल सब्सटेंस. मतलब वो जल्दी से अर्थ में डिग्रेड नहीं होता जिसकी वजह से हम लैंड को पॉल्यूट करते हैं. बहुत सालों पहले भी यूज़ करा हुआ प्लास्टिक का वेस्ट इट रिमेन्स ऑन द लैंड एज इट इज़ फॉर ईयर्स एंड ईयर्स टू कम. तो जो वेस्ट है प्लास्टिक वेस्ट हो कोई केमिकल डंप्ड हो लैंड पे वो सब क्या करता है जो फार्म लैंड है उसे पॉल्यूट करता है उसे विंड को पॉल्यूट करता है जो उस लैंड से फ्लो हो रही है. सो यानी उस तरह से हम लैंड पॉल्यूशन अकर होता है. केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ करते हैं उसकी जगह पे वी हैव टू यूज़ ऑर्गेनिक मैन्योर. मतलब जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस है उसका यूज़ ज़्यादा करना चाहिए क्योंकि केमिकल फर्टिलाइज़र को जब हम यूज़ करते हैं उससे हमारा जो एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन है वो इंक्रीज़ होगा नो डाउट. बट वो हमारे लैंड और वाटर को पॉल्यूट भी करेगा. जब ऐसे पॉल्यूटेड वाटर्स इंडस्ट्रीज और ड्रेनेज से इरिगेशन लैंड या फर्टाइल लैंड पे पहुंचते हैं तो वो हमारे पॉल्यूटेड प्रोडक्शन को जो ग्रेन्स है वेजिटेबल्स है वो जो उस लैंड से ग्रो हो रही हैं कल्टीवेट हो रही है ऐसे ग्रेन्स वेजिटेबल्स को कंज्यूम करके हम ट्यूबरक्लोसिस कोई बोन डिजीज़ ह्यूमंस में आ सकती है. यानी जो लैंड फर्टाइल लैंड्स हैं वहाँ पर जो अच्छे लैंड नहीं होते वहाँ पे क्रॉप की ग्रोथ कम होगी. पर हम जब ऐसे केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ करेंगे तो वो हमारे वेजिटेशन के ग्रोथ को इंक्रीज़ करेंगे. पर ऐसे ग्रो करे हुए ग्रेन्स और वेजिटेबल को जब हम कंज्यूम करते हैं तो वो हमारे बॉडी को अफेक्ट करेगा. प्लास्टिक है सॉलिड वेस्ट होते हैं जो इंडस्ट्री के जो पॉल्यूटेड वाटर होता है ये सब जो गुड माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे लैंड में प्रेजेंट है जो हमारे प्लांट्स के लिए नेसेसिटी जो नाइट्रोजन साइकिल है उसे बैलेंस करता है जो गुड माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उन्हें डिस्ट्रॉय कर देता है. जो हमारे लैंड को फर्टाइल बनाते हैं ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जब डिस्ट्रॉय हो जाएंगे ऐसे सॉलिड वेस्ट प्लास्टिक वेस्ट से तो हमारी जो लैंड है वो धीरे धीरे बैरन बनती जाएगी. मतलब वो प्रॉपर प्रोडक्शन फिर नहीं कर पाएगी फिर वो एग्रीकल्चर लैंड नहीं रहेगी.
तो लैंड पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए हम प्लास्टिक का यूज़, केमिकल फर्टिलाइज़र के यूज़ को कम कर सकते हैं। ओके, और जो फार्म लैंड्स हैं, ऐसे लैंड्स पर इंडस्ट्रीज़ को डेवलप करने की परमिशन नहीं देनी चाहिए। मतलब हमें हमारे एनवायरनमेंट को कंजर्व करने के लिए ऑर्गेनिक या ट्रेडिशनल मैन्योर का यूज़ करना चाहिए, केमिकल फर्टिलाइज़र को स्टॉप करना चाहिए, और पेस्टिसाइड्स हैं उनका यूज़ करना बहुत हद तक मिनिमल यूज़ करना चाहिए। प्लास्टिक सॉलिड वेस्ट को हमें रिसाइकल करना चाहिए, प्लास्टिक कैन बी रिसाइकल्ड राइट, सो उन्हें रिसाइकल करना चाहिए, ना कि लैंड्स पर डंप करना चाहिए। और हमें नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी, मतलब ग्रीन एनर्जी, जो ग्रीन टेक्नोलॉजी है, उन सब चीज़ों का यूज़ करना है। मतलब लैंड को डिग्रेड होने से वी हैव टू प्रिवेंट। नेक्स्ट इज नॉइज़ पॉल्यूशन। तो जो एयर एंड वाटर पॉल्यूशन है, उसी तरह से नॉइज़ पॉल्यूशन भी है बहुत हद तक इंक्रीज, क्योंकि हम मशीन्स का यूज़ करते हैं, कोई फेस्टिवल हो, कोई पार्टी जीतती है या कोई क्रिकेट मैच जीतता है, तो वी हैव डीजे सिस्टम, देन वी आर प्लेइंग लाउड म्यूजिक्स, वी दिस शुड ऑल शुड बी स्टॉप्ड। हमें मीन्स जो क्रैकर्स हैं, जो फेस्टिवल्स के टाइम पे ब्रस्ट होते हैं, ऐसे नॉइजी फायर क्रैकर्स को स्टॉप करना चाहिए। हमें मैक्सिमम, हमारे सिटीज़ में मैक्सिमम नंबर ऑफ बस, ऑटो रिक्शास, टू व्हीलर्स चलते हैं, उनको कुछ कुछ एरियाज़ में हॉर्न बंद, नो हॉर्न या फिर नो साइलेंस पीस के बोर्ड्स या होर्डिंग्स लगाने चाहिए, साइन बोर्ड्स का यूज़ करना चाहिए। हमें पार्किंग, प्रॉपर पार्किंग सिस्टम फॉलो करना चाहिए, क्योंकि कंजक्शन ऑफ व्हीकल्स जो होता है उन्हें स्टॉप करने के लिए, और ज़्यादा से ज़्यादा नॉइज़ पॉल्यूशन क्रिएट होता है हॉर्न बजाने से, वी हैव टू प्रिवेंट दैट, क्योंकि जो नॉइज़ पॉल्यूशन है वो डेफनेस कॉज करता है, यानी आप बहरे, धीरे धीरे बहरे हो सकते हो, मेंटल और इमोशनल हेल्थ को भी अफेक्ट करेगा, और पीपल का जो बिहेवियर है, लोगों का बिहेवियर है, इट इज़ ऑल्सो अफेक्टेड ड्यू टू नॉइज़ पॉल्यूशन। इंसेक्ट्स, ऑर्गेनिजम्स दैट आर वेरी हेल्पफुल फॉर ह्यूमन बींग्स कैन डाइड बिकॉज ऑफ दिस लाउड म्यूजिक। और हमें साइन बोर्ड्स का यूज़ करना है, नो हॉर्निंग, साइलेंस प्लीज, एटलीस्ट हॉस्पिटल, स्कूल्स के पास। एंड हर एक सिटीजन को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझना होगा। हमें म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स को लाउड वॉइस पे नहीं रखना है, वी हैव टू रिड्यूस द वॉल्यूम, वी शुड नॉट ब्रस्ट फायर क्रैकर्स दैट प्रोड्यूस लाउड नॉइसेस, एंड एट द सेम टाइम वी हैव टू ग्रो मोर एंड मोर ट्रीज अराउंड द इंडस्ट्रीज सो दैट दैट वॉइस डजेंट कम्स आउट। To reduce the noise pollution, जो trees हैं उसे हमें plant करना चाहिए roads पे, industry के आसपास, और we have to provide awareness and tell every person that what are the steps that can be taken to prevent noise pollution, यानि awareness होना चाहिए। जब awareness होगा, at that time we will make appropriate action, and appropriate action और awareness का combination जब होगा, तो हम हमारे planet को pollute होने से बचा सकते हैं। सो वी ऑल आर अवेयर हाउ वैल्यूएबल वाटर इज़, तो मतलब वाटर कितना वैल्यूएबल है हम सब जानते हैं। तो व्हेन वी परचेज अ बॉटल ऑफ मिनरल वाटर, वी डू नॉट रियलाइज इट्स इम्पॉर्टेंट, हम उसकी इम्पॉर्टेंस, उसकी अहमियत नहीं समझते। सो प्योर वाटर इज़ नॉट ओनली कंसर्न, मतलब प्योर वाटर जो है वो सबका कंसर्न पॉइंट है। तो जो गांधी जी ने कहा था दैट वाटर, लैंड, फॉरेस्ट, ये सब का हक है, सो जो सबको इसे बराबरी, इक्वल राइट्स में एंजॉय करने का राइट है। इट इज़ नॉट द कमोडिटी फॉर सेल, मतलब ये बेचने की चीज़ नहीं है। अमंग द मैन मेड प्रॉब्लम्स में ये सारे पॉल्यूशंस जो हैं हमने देखे अभी लेसन में, राइट, वाटर, लैंड, नॉइज पॉल्यूशन, ये सब क्या है, मैन मेड पॉल्यूशंस हैं। उन सब में हाइस्ट प्रायोरिटी, सबसे बड़ी प्रायोरिटी किसकी है, वाटर पॉल्यूशन की। तो हमें एक आंसर, एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन बन के वी हैव टू क्रिएट अवेयरनेस अबाउट पीपल, और एवरी पर्सन हु हैज़ टू अंडरस्टैंड उसकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, और वो क्या ऐसे स्टेप्स ले सकता है जिससे हम हमारे एनवायरनमेंट को क्लीन और हेल्दियर बना सकते हैं। सो दैट्स इट अबाउट द लेसन, आई होप यू हैव अंडरस्टूड इट, एंड योर एक्टिविटी फॉर टुडे इज़
मेक श्योर दैट यू राइट सम स्लोगन्स फॉर सोशल अवेयरनेस, जैसे कि बी अ पैशनेट सिटीजन, सेव द एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट विल सेव अस, मीन्स यू कैन राइट एनी सच स्लोगन अबाउट सोशल अवेयरनेस. ओके, दैट इज़ योर फर्स्ट एक्टिविटी फ्रॉम लेसन नंबर 2. दैट्स इट. थैंक यू. मेक श्योर दैट यू रीड द लेसन वंस अगेन.